तो हेलो गाइस, मैं आपको कुछ आप जो क्या बोलते हैं वो नहीं होती रिकॉर्डिंग, स्क्रीन रिकॉर्ड, उसमें आपको ज़्यादातर आप रिकॉर्ड करते हो तो स्क्रीन मूव होती हुई आपको नज़र आती है। मतलब आपको उसमें आवाज़ नहीं आती। जैसे आपको कोई वीडियो बनाना हो तो जैसे कि मेरी आवाज़ आ रही है वैसे आपको आवाज़ आएगी। तो ये वीडियो को बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा। मैं सबसे ईजी तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ, तो प्लीज़ इस वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। तो अगर वो ट्रिक आप करोगे तो आपको मेरे जितनी अच्छे से आवाज़ भी आएगी और आपको गेम जो भी आप चला रहे हो उसकी भी आवाज़ आएगी। तो आपको जो ये दिखता है, ये जो रिकॉर्ड स्क्रीन, ये जो मैं घुमा रहा हूँ ऐसे, इस पर आपको दबा के रखना है। ऐसे दबा के रखना है। दबा के रख के आपको ये जो रिकॉर्ड साउंड है ना, उस पर आपको क्लिक करना है। अभी वैसे मैं नहीं कर पाऊँगा क्योंकि मैं चालू रख रखा है। इस पर क्लिक करके इधर 3-4 ऑप्शन आएंगे। आपको ये माइक्रोफोन ऑडियो पर क्लिक करना है, जो कि मैंने कर रखा है। आपको दिख रहा होगा यहाँ ये वाला। इस पर क्लिक करना है तो आपको आवाज़ आने लगेगी। तो ये इतनी ईजी ट्रिक है। बाकी आप लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरे चैनल पे, क्योंकि इतनी ईजी ट्रिक कोई नहीं बताता है जितनी मैं बताता हूँ। तो इसी के लिए ये जो है आपको यहाँ पर क्लिक करके माइक्रोस्कोप पे क्लिक करना है। ओके गाइस, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है और फिर इधर माइक्रोफोन आएगा ना, उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो आपकी आवाज़ और सब कुछ आने लगेगा। तो बस इतना ही था। उसके लिए लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा।